अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं निसार खान, आप देख रहे हैं कार टिप्स टीवी। अच्छा नाज़रीन, ये गाड़ी है सुजुकी बुलान 2016 मॉडल है। इसकी गियर से आवाज़ आ रही थी तो ये बंदा परेशान था कि इसके इंजन से आवाज़ आ रही है। ठीक है, तो मुझे याद नहीं रहा क्योंकि काम की रश की वजह से कि मैं उसकी वीडियो बनाता कि आवाज़ किस तरह से आ रही थी। आपको मैं बता रहा हूँ कि वो आवाज़ आ किस तरह से रही थी, तो ताकि आपको बात समझ आ सके। अगर आपको इस तरह की आवाज़ गाड़ी में आ जाए, 16 मॉडल, 15 मॉडल, 12 मॉडल, 11 मॉडल, कोई सा भी मॉडल बुलान हो, रावी हो, सुजुकी रावी, इनमें से कोई भी गाड़ी हो, इस तरह की आवाज़ आपकी गाड़ी में आ जाए तो आपको कैसे पता चलेगा कि आवाज़ क्या है। अब मैं कोशिश करूँगा आपको आवाज़ सुनाने की कि आवाज़ आ किस तरह से रही थी। पहले मैं आपको आवाज़ सुना दूँ तो फिर देखें। अभी आवाज़ सुनिएगा, क्योंकि ये मैं माइक नज़दीक लेके जाऊँगा तो मैं इसको घुमाऊँगा तो आवाज़ आ जाएगी। उम्मीद है आपको आवाज़ आ गई होगी। ठीक है, इसका हमने गियर नीचे उतारा है, तो ये परेशान थे, ये सोच रहे थे कि गियर इंजन से आवाज़ आ रही है। अच्छा, इसका आवाज़ का आपको कैसे पता चलेगा कि आवाज़ किसकी आ रही है। अब इसकी आवाज़ आ रही थी, एक तो सुबह जब गाड़ी ठंडी स्टार्ट करते थे तो स्टार्ट करके छोड़ देते तो आवाज़ इस तरह की जो अभी मैंने सुनाई आपको, रू की आवाज़ आ रही थी बहुत ज़्यादा। अच्छा, ये जब क्लच इसका हम दबाते थे तो आवाज़ नहीं आती थी। ठीक है, जब हम क्लच दबाते थे तो गाड़ी की आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो। इससे ये चीज़ ज़ाहिर हो रही थी कि इसकी आवाज़ जो है वो गियर के अंदर है, क्योंकि जब हम क्लच दबाते हैं, मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये रही इसकी टॉप, क्लच का कनेक्शन इसके साथ होता है। ठीक है, क्लच प्लेट यहाँ पर लगी होती है, क्लच का कनेक्शन यहाँ पर होता है। जब हम क्लच दबाते हैं तो क्लच दबाया नहीं होता तो ये घूम रहा होता है इस तरह से। गियर न्यूट्रल गाड़ी जब खड़ी होती है ना, इस तरह से घूम रहा होता है, इस तरह से। ये बस ये घूम रही होती हैं, ये दो चीज़ें घूम रही होती हैं। जो मेन जो इसकी शाफ्ट हैं, ये इसकी गिरारियाँ नहीं घूम रही होती। ठीक है, क्योंकि इसके साथ शाफ्ट लगी होती है, टायर होते हैं, न्यूट्रल में गाड़ी इस तरह से घूमती है। अब जब ये घूम रहा था तो ये आवाज़ दे रहा था, जैसे ही हम क्लच दबाते थे ये रुक जाता था, ये आवाज़ भी रुक जाती थी। ठीक है, ये अभी मैं इसका ये ब्लॉक जो है, जो मेन जो इसका ब्लॉक है, इसको मैं बाहर निकालूंगा। ठीक है, तो बाहर निकाल के इसमें मैं चेक करूंगा कि इसका कौन सा बेरिंग ख़राब है, क्या वाकई ही बेरिंग ख़राब है, ये आवाज़ इन ब्लॉक के बेरिंग की थी या टॉप की बेरिंग की थी। ठीक है, तो वीडियो को लाइक शेयर लाजमी करें, इल्म को शेयर करें, ताकि और लोगों को अगर इस तरह की आवाज़ आ जाए तो उनको ये पता चल सके आसानी से कि गियर आवाज़ किस चीज़ की है। बाज़ लोगों को आवाज़ का पता नहीं चलता कि आवाज़ किस चीज़ की है। वो कोई इंजन खोल देता है, कोई इसका रियर गियर जो हिस्सा है वो खोल देता है, कोई और चीज़ें खोल देती हैं, ये किसकी आवाज़ आ रही है, तो उनको समझ नहीं आती। तो अभी इसको हम खोलते हैं। वीडियो को शेयर लाजमी करें, लाइक लाजमी किया करें, कोई ख़र्चा नहीं होता आपको लाइक करने से। तो इसके हम अपना इल्म आपके साथ शेयर कर रहे हैं, आपको बता रहे हैं कि इस तरह के मसले। जिस वीडियो देखना चाहते हैं गियर खोलने की, तो यूट्यूब चैनल पर पढ़िए। आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी करें और उसके ऊपर जाकर आप वीडियो देख भी सकते हैं कि गियर खोलने का क्या तरीका है। ठीक है, लाख दे क्या मतलब है? अच्छा नाज़रीन, देखें, मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। उसके यहाँ पर ये बेरिंग टूटा हुआ है। यहाँ पर मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि ये इसको जो ब्लॉक है, इसको बाहर निकालने का ये तरीका है, जैसे आपने वीडियो में देखा। अभी यहाँ से आपको नज़र आ जाएगा, क्योंकि वो देखें इसकी जो जाली टूटी हुई है बीच में, ये देखें, यहाँ से देखें इसको, ये अगर आप दिखा सकें तो ये देखें, ये बिल्कुल सेंटर में से दो है। यहाँ से देखें, ये देखें, ये भी टूटा हुआ है। ये नज़र आ रहा है। इसका ये जो आवाज़ थी वो इस बैरिंग में थी। अभी मैं ब्लॉक बाहर निकाल के दूसरा भी देखता हूँ इसका। ये देखें, बाहर ब्लॉक निकाल इस तरह से, क्योंकि अभी मैंने बाहर निकाला ना, इसके ऊपर लोड नहीं है, तो इस तरह से अगर जब इसके ऊपर लोड होता है ऐसे ना, फिर ये आवाज़ ज़्यादा देते हैं। ठीक है, अभी इसके ऊपर लोड नहीं है तो इस तरह की आवाज़ नहीं आ रही। इसको हम धो लेते हैं, तो इसकी ये वाले बैरिंग हम दोनों चेंज करेंगे, क्योंकि एक तो ये टूटा हुआ है। ठीक है, लेकिन इसमें तो प्ले है बहुत ज़्यादा, ये तो सामने इसका काम तमाम है। ये जो आवाज़ थी वो ब्लॉक की थी।